घर वालों को मना मैं पहुंच चुका था मनाली, पर वो नहीं मानी। मैं जंगल में अच्छे माल की खोज में निकल पड़ा। देखा कि यहाँ कस्तूरी मेथी के सारे पेड़ खड़े थे, मानो जैसे दूर से ही सबको अपने पास बुला रही हो। ऐसे ही एक पेड़ ने मुझे बुलाकर अपने पेट के अंदर झांकने को कहा, मानो जैसे यहीं से स्वर्ग की परी दिखती हो। पर मुझे वहाँ अंधेरे के सिवाय और कुछ नहीं दिखा। फिर मेरा दिमाग खराब हो गया, तो मैं अच्छी माल की तलाश में माल रोड पहुंचा। पर यहाँ मुझे रोड न माल दोनों ही नहीं मिला। पर यहाँ के हवा में भी नशे थे, जिसे मैं ले ही रहा था कि बारिश होने लगी। फिर मैं सफेद पोशाक पहन निकल पड़ा उस जादू को ढूंढने, क्योंकि कम्बख्त पूरे सूरज को निकल गया और उसके वजह से बारिश हुई।